वर्षा दिन आसीगलानी चारिआड आंब मध्य सरी सरी आसलानी हेले मोर आंब सड़ा खाइबाको बेसी मन होला। कौन करी देखिले दी चारिटा आंब पड़ी से आंब को नहीं मु आंब सड़ा बनै नौची। आपण निश्चय देखंतु केमिति लागिला लेखि जणांतु। एठी देखंतु मु 4टी आंब नैची। ए आंब भल भाबरे पाची जाईची। एको आमे भल भाबरे धोई नबा। मु एठी धोई आनिची। एबे एथुरे आमे चोपा छड़ेई नेबा। आंब जेतु बेसी पाची जाईची याकु धीरे धीरे चोपा छड़ेइबा। देखते यहपरी भाव में मुझे सबू आंब को चोपा छड़े ने चोपा छड़ेला पीस पीस कर काटी नबा। एबे मु काटी नहीं सबू आंब को। एबे मु गोटे ब्लेंडिंग जार आनी जार रे सबू आंब जो काटी रखी चोपा छड़े से आंब सब पकई नौची। यही आंब को ब्लेंडिंग जार रे पकई गोटे थर ग्राइंडिंग करदबा। ग्राइंडिंग कर सारी एथरे मु 2 ରୁ 3 चामच चीनी पकई नेबी। देखंतु एठी चीनी पकई नैची। तापर पुणी यहाँ आम आउ थे ग्राइंडिंग करते फाइन पेस्ट बनै नबा। देखते ये भल भाव बाटी देती हेले काले ता भितर टिके टिके छोट छोट आंब रही जाइथिबो छोट छोट पीस ताको आम आउ थे छाणी नबा। एमती गोटे छणा नहीं मुझे आउ थे छाणी नेछि जहाँद्वारा जदि टिके टिके पीस रही जाए ताले सी बाहरी आसिबो। एभली भाव में आम सबू आंब रस गुड़ी को छाणी नबा। मन रखिथिबे याकू ग्राइंडिंग कला बिल्कुल भी पानी देबे नहीं। याकू बिना पानी रे ग्राइंडिंग करिवे। एबे याकू मु कड़ाई रे बसई नौची गरम करी नौची। याकू धीर आंच रे बसईबा। बेसी हाई दबानी हाई देले पोड़ी जिवो काहे ना एते बेसी पानी अंश नहीं जहाँ आंब रसटा। एबे टिके फुटी गला परे मु एथिरे किछि गुजराती गुंड पकई भल भाव में मिक्स करी नौची। गुजराती गुंड ऑप्शनल अच्छे आप पकई पारे न पकई पारे। जदि पकाती ताले टिके भल बास्ना आसो से मुझे पकई नहीं। एबे देखते आमर आंब रस गुड़ा भल भाव फुटी आसला। यहाँ अल्प टे घाटी दबा। घाटी दी आम गैस को ऑफ करदे। एबे मु प्लेट नहीं 3टी प्लेट नहीं। प्लेट रे टिके तेल पकई मुझे भल भाव ग्रीस कर नौची। आप चाहिए घी पकई ग्रीस करे। आपन को जोटा पसंद से पकई पारे। एबे से प्लेट रे मु जो आंब रस गुड़ी रांधि देछि से रंधा आंब रस को आम पकई नबा। पकई या प्लेट रे चारिपटे एमती स्प्रेड करी नबा। एतरे आउ टिके आम आंब रस पकई नबा। टिके बहलिया बहलिया करी पकई नबा। देखंतु ए भली भाबरे मु 3टी जाक प्लेट रे सब सजई नैछि। याको आम खरा रे सुखई नबा। जदि खरा दिन खरा होइताय ताले 2टी खरा रे भल भाबरे सुखी जिवो। जेहेतु मु वर्षा दिन यहाँ करुच्ची बेसी टाण खरा हो नहीं। अधा अधा खरा हो बेले बेले वर्षा मत आसी जाऊँगी। यही खरार मु सुखे मत 3 ରୁ 4 दिन लगिला। देखो 4 दिन पर मुझे आंब देखुची आपण को केते सुंदर भाव सुखी जाते भल भाव काढ़ी जाऊँ। चारिपटू छुरी रे टिके काटी नेली या काढ़ी नेली। देखो केते पतला है ट्रांसपेरेंट हो जाइए। मोर हाथ मध्य देखा जाऊँगी भितर। या पुणी मु प्लेट रे पकई नौची कहीं मुझे पीस पीस कर काटबार अच्छी। जदि आप काटे मात्र आग काटी ने आगुआ काढ़ेनि काढ़ले काटा टे असुविधा होता है। यहीपरि भाव आम पीस पीस कर काटी ना जमी आपण इच्छा सेमती निज चॉइस अनुसार काटी पारे। एबे यही आंब गुड़ी को छोट छोट कर काटी नौची। यहीपरि भाव में सब आंब गुड़ी को काटी ना अन्य प्लेट गुड़िक यहीपरि भाव में काटी नेबी। एबे मु गोटे पीस करी आपन को देखौची एते बढ़िया लागुची। या काढ़ला माने पाटी लाल बही आछी इच्छा होची संगे संगे को खाई लेबा को। मु आपन को न देखि खाई परिबिनी। एबे हम याको प्लेट रे सब काढ़ी सजई नबा। देखो एमती पीस पीस करी काटी नैची ताको अन्य को प्लेट रे सजई नौची। आपण निश्चय यही आंब सड़ा को घरे ट्राई करंतु। समस्त खांतु मजा नियंतु। केमती लगिला मतामत कमेंट बॉक्स रे लिखि जणातु। जदि आपण मो चैनल रे नुआ अछंती जल्दी सब्सक्राइब करि नियंतु। पाखे थिबा बेल आइकन को क्लिक कर दियंतु जहाँ द्वारा मु अपलोड करथिबा नुआ वीडियो आपन पाखे शीघ्र पहुंच परिबो। एबे देखंतु मु राउंड शेप रे आंब सड़ा को काटी नैची।
आपण मोर वीडियो को आरंभ शेष पर्यंत देखंतु। भल लगिला जदि आपण मानकु लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को भूलंतु नहीं। आपण मोर ये वीडियो टू शेष पर्यंत देखिथिबारु आपण मानकु धन्यवाद। एबे मोर आंब सड़ा प्रस्तुत हो जाइछि। आमे प्रिजर्व करी 6 मास खंडे रखि परिबा। धीरे धीरे खाइबा, एका संगे खाइबानी।